Assalamu alaikum. Thank you very much, Junaid, Click team, for inviting us and particularly hosting this event in Merritt Street, Denso Hall. I was just looking at the backdrop, preserving the heritage value in Karachi, and arranging this event at this place syncs with the theme. You know, you can have look around on the heritage buildings, very precious architectural value that aid to the city. But unfortunately, for some time, we've not been able to look after, put an effort to, enough effort to preserve and promote this heritage and historic architecture in the city. Itne mega city mein, one of the most popular cities in the world, we are lucky in a way that Karachi hosts huge number of heritage places. No wonder कि अगर हम इस हेरिटेज को प्रॉपरली इस चैनलाइज करें तो इट कैन ब्रिंग लॉट ऑफ टूरिज्म इन दिस सिटी. लेकिन बिकॉज ऑफ रैपिड इंक्रीज इन पॉपुलेशन, अनप्लैंड ग्रोथ, we have lost the significance of these old quarters where most of our heritage buildings lie. One thing I like about Click that you read at the backdrop, Click is a well-being project, competitive and livable city of Karachi. What I draw a lesson from, even just from that title, is that you cannot preserve and promote, encourage people to preserve this heritage unless they have got a livable environment. And what Click has been doing and rest of the projects as well, they've been trying to improve public spaces which are direly needed to improve the quality of life. Every citizen has right to a quality, livable public space. And unfortunately, most of the public spaces, without being looked after, were encroached. Our people's square chale jaye. If you had seen a couple of years back, it was a different scenario, but now it gives a very pleasant view and you see a lot of people from different state of society visiting it every day. Similarly, the street we are standing today, if you had seen a year back, it was a mushroom of urban problems, and that's why I say it's a model project to resolve urban issues. You could see encroachments here, you could see sewage issues here, you could see illegal parking here. So many problems, urban flooding. If you had seen this during the monsoon, it was terrible. As compared to that, this monsoon, we didn't have any issue there. Rather, it used to be a pleasant sight to see this street during the rains. पिछले साल यहाँ कीचड़ भी था, लोग गुजर भी नहीं पा रहे थे यहाँ से, कचरा, सॉलिड वेस्ट भी था. तो देन आई सी दैट दिस ट्रांसफॉर्मेशन, दैट हाउ दैट स्ट्रीट विच वॉज फुल ऑफ अर्बन इश्यूज ऑफ गार्बेज, कीचड़, सीवेज, इंक्रोचमेंट, इज टर्न्ड इनटू अ मॉडल स्ट्रीट
in the city of Karachi and gives a model for other urban centers around the world, how the future of such metropolis cities is. उस सारी ट्रांसफॉर्मेशन में द बिगेस्ट क्रेडिट दैट आई सी इज बिकॉज द आइडिया वाज कंसीव्ड बाय मैडम यास्मीन लारी एंड दिस वाज डिजाइन्ड बाय हर एंड इट वाज सो अपीलिंग फॉर मी दैट आई रिक्वेस्टेड हर टू एंगेज मी एज अ पार्टनर इन क्राइम. सो एज अ डिप्टी कमिश्नर साउथ आई पार्टनर्ड विद मैडम लारी. But during the course of this project, I had not only an understanding but a clear realization and a very good lesson learned for future as well. Because I used to always think that when we are going to make this pedestrianized, would we be able to sustain it? That sustainability question that most of the development agencies in the world or the academia would always ask, and I see many of the students of architecture here and people from academia, they were always this question of sustainability, how to ensure sustainability of any development project. And this street is a living example how to sustain urban development projects. And the key to that sustainability is the ownership by community. The biggest stakeholder in any city, in any project, is the citizen. You cannot move forward or accomplish your targets, complete your development projects without the ownership and complete engagement of the people that live there. They will use this street. Say for example, Qureshi Brothers. Here's an again Glass and Plywood Pakistan agency. If these two people and other vendors here, shopkeepers here, obviously, the people who reside here would not have owned this project, if they would not have welcomed this initiator, I tell you it would have been extremely challenging to accomplish this. And it has been a couple of months that this project is done, and we come here. Surprisingly, sometimes I just stop by. I like this street. I stop by to have a look, and I see it's maintained. You will see these shopkeepers having a dustbin at their door. They would ensure its cleanliness. Many of the plants that you see in this street, this mini forest that we have made, are actually brought by these shopkeepers here. It's a gesture of ownership. Without any security guard, आप देख रहे हैं छोटे छोटे forest यहाँ पे thrive कर रहे हैं. जिस दौर में आप देखते हैं कि लोग जो है पौधा निकाल के भी चोरी करके ले जाते हैं. उस दौर में इतनी बिजी स्ट्रीट में आपके मिनी फॉरेस्ट थ्राइव कर रहे हैं विदाउट अ सिक्योरिटी गार्ड. दिस टेस्टिफाइज द विलिंगनेस ऑफ कम्युनिटी टू एंगेज विद गवर्नमेंट, with the public sector improvement projects. And this is very important lesson in another context as well. Because in many settings you will listen to the argument that why is your city is not clean, why things are not in shape. They would say people don't care, government kya kar sakti hai, सब कुछ तो नहीं कर सकती, लोगों को भी अपनी जिम्मेदारी. फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, बट हियर यू सी दैट यू नो पीपल नीड दैट
engagement to understand that it's their responsibility. And this program testifies that once people are engaged, they do participate in the improvement and betterment of their public spaces and city. Another challenge the world is facing is climate change. The beauty of this street is that pavements that you see, the tiles used in these pavements are low carbon tiles. You have forest to provide you fresh oxygen supply. Technical aspects by Madam Larry, who is the author of this project, executioner of this project, brainchild unka hai, and I am lucky to have been able to be here on right time and to contribute, and all that was possible. So this shows a kind of a, you know, tripartite partnership. This makes civil society organization, Heritage Foundation of Pakistan, Government of Sindh through the Deputy Commissioner's Office, and the community all work together. Rather, हमने यहाँ पे कुछ private sector की भी partnership देखी. This is the one of the I think it'll be the only street in the old city of Karachi जिसमें आपकी के electric की wires भी जो है वो underground होगी. You will see the substations of electric within the forest space. The multi-stakeholder partnership was the reason this project is successful, but the biggest jo stakeholder hai iska, jiski wajah se is project ki na sirf completion possible hui balki sustainability ensure hui hai, that is the people that own this street. There's the people, they do business here. Yahan pe ek aur aspect that is important aspect, though I know I'm taking more time, I'm not that qualified to talk to these architectural people and academia. Lekin one thing that is important to draw lesson from this, because now I see there is a hope of preserving the buildings, the heritage buildings in this street, because of their visibility. Now people have started coming here. Most of the heritage has been gone because that was, you know, forgotten. Nobody used to have look because nobody used to go there. Jo log aate the unko awareness nahi thi ki inka value kya hai. Jo log unko use kar rahe hain unko iski importance ka pata nahi hai. But particularly from the financial aspect, economic aspect to it. Why should I preserve this building? What's the incentive for the owner? What is the incentive for the people living around? Why shouldn't they convert into a big plaza and earn more? Economic incentive is the biggest incentive to drive decisions. And that way, what we have learned from this street, this project, and what there have been lengthy discussions and guidance from Madam Larry on this, that we have to create economic incentive. We have to design projects in a way that the people living there have some economic incentive in that project. Like this street can easily be converted at the night time as a food street. These plywood pipes, other businesses, whatever, they were thriving here in the daytime, but in the evening time this street is free. You can use this space for creating more, you know, economic activity, financial viability, so that the people who are the stakeholders here have a genuine incentive to continue to support this project
And once that is done, that's where we are engaging this community continuously to diversify the economic aspects, the avenue, finding the avenues how they can earn more out of this project. One thing that I personally see is that this street has brought so many new people to this area. If I will ask you, all of you, how many of you had been here before? Anybody raising hand? I had seen it last year, so you know, I can raise my hand. And when in the general train, obviously KMC officers must have seen this is their area, you know. And Madam Larry, had she not been here before, she would not have thought about it. She knows so much about each and every building here. That is fascinating for me to learn. Lekin today you are here because you see something good has been created. And that, to me, brings a clientage to this Qureshi Brothers. You have to think from different aspects. और अगर ये जो छोटी स्पेस जिस पे हम आज बैठे हुए हैं, यहाँ पे अगर कोई Qureshi Brothers साथ ही एक हैंडीक्राफ्ट का कार्ट भी लगा लेता है, तो I should not have an issue as a government. And if you had bought one handicraft from here, went home with that, some people would have asked you, where from did you get it? This is a natural economic cycle, how it runs. Okay, जी, मैंने तो ये merit street से लिया. That's how that information will disseminate that this street is hosting something new as well. So as an architect, as an academia, as a development engineer, as an economist, अगर आप नए urban projects conceive कर रहे हैं, उन पे काम कर रहे हैं, तो you have to look at this economic aspect as well to ensure the sustainability. And from that, you have to see the interest of the person that is living there, that community. There's a real owner. उनका क्या फायदा है? So thank you, Click, for organizing this event and bringing so many people in this street. Taking this initiative, this concept of Madam Yasmin Larry and our little effort through your digital media to other citizens in Karachi, Pakistan and across the world. Because I see that there's a lot of interest in the world, particularly with the context of climate change and increasing urbanization, and how to go about the urban development in the future. And I see that public space is an integral and important part of development that we have to undertake. Thank you very much for bearing me. Thank you. With this, let me invite my mentor. Madam Yasmin Larry has somehow ignited a passion for heritage and architecture in a person who didn't know anything about it. You know, as a government servant, you know, there are so many things on your plate. Who thinks about it? You know, this is Madam Larry, who is not only just gave me opportunity to work in this project, but it's about creating, you know, a passion. Because I think that's a way I would be able to continue this, you know, spirit in my other assignments as well. She has created a reflex in my thought process. So I'm so proud of association with her. And maybe one last thing she might not tell you during her speech, that's why I'm mentioning here, that this project has a linkage with a beggars community that Madam Larry has converted into skilled women in Makli Thatta.
these tiles are made by those skilled women, which were previously beggars. So it's not just about urban development and climate, it's about, you know, livelihood, converting, changing the lives of people. You must be now feeling how proud I would be, I'm feeling to be associated with Madam Lali. Thank you so much. Madam, please. Everybody is waiting for you. Thank you. Assalamu alaikum and thank you so much, Irshad. I really feel totally overwhelmed and just so kind, and I cannot tell you what an amazing partnership it has been, actually. And although he's not quite saying it in that way, but it could never have happened if Irshad had not been there. So I really feel very privileged to be able to have worked with the officers of his caliber, you know, who are able to put their heart and soul into something. Because when we have this mistaken impression that most of the government officials are not really interested. And here is a case where it's entirely, you know, totally different. So I'm just totally most grateful in every possible way. Thank you so much. Thank you. And so thank you so much, Junaid, for inviting me here today. I'm so happy that all of you are here. Aap log sabhi yahan tashreef laaye hain. Main ye dekh rahi hoon ke mukhtalif cultural organization ke log bhi hain. Main dekh rahi hoon ke bahut sare students hain, young log hain, bachchiyan hain, khawateen hain, and we are seeing a mix of people, which is very heartwarming for me. Kyunki Irshad ne bahut baatein ki hain, bahut acha aapko bataya. Ye nahi bataya ki yahan pe ek bhi khatoon kabhi nazar nahi aati thi. ये जो बाज़ार था इसमें कोई खातून कभी कदम नहीं रखती थी, इसलिए क्योंकि इस कदर रफ था और इतने हालात यहाँ पे, यू नो व्हाट यू कॉल ऑफ द वर्स्ट ऑफ अर्बन ब्लाइट, एंड यू कैन सी इट इवन बियॉन्ड. अगर आप आगे चले जाएं तो वही हाल हर तरफ है, और उस सूरत में खवातीन तो बिल्कुल नहीं आ सकती. हम देखते हैं आपके बच्चे भी आ रहे हैं, खवातीन भी आ रही हैं, और ये एक बड़ी बात है जो हो गई है. एंड ऑफकोर्स इरशाद ने बहुत सारी बातें आपको बताई हैं जो मेरे ख्याल में बहुत अहम थी, और ये बहुत ज़रूरी है कि जब हम काम करें शहरों में तो हम इन चीज़ों का ज़रूर ख्याल रखें. और ये जो जुनेद का जो क्लिक का सारा जो अजायम है कि इन चीज़ों को ज़्यादा प्रोपगेट करें. एंड आई लव द टाइटल हमारा शहर, बिकॉज दैट क्रिएट्स अ सेंस ऑफ ओनरशिप, बिकॉज दैट्स व्हाट वी ऑल नीड टू डू. लोग कहते हैं ना कि शहर तो ऑर्फन है, ये तो यतीम शहर है, यहाँ कोई किसी का नहीं है और ये किसी का नहीं है. हालांकि इस शहर ने हम सबको बहुत कुछ दिया, और हमें हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि द पे बैक टाइम इज़ नाउ, बिकॉज इफ यू डोंट टेक केयर ऑफ इट नाउ देयर विल बी नथिंग लेफ्ट फॉर आवर फ्यूचर जनरेशंस. क्योंकि आप ये देखें, और अभी इरशाद ने बहुत सारी बातें तारीखी इमारतों के नाते से की हैं, क्योंकि मेरी नज़र में तो सबसे अहम चीज़ यही है शहर की, और जब तक हम ये चीज़ें नहीं बचाएंगे जो एक आइडेंटिटी हमारे शहर की है वो ख़त्म हो जाएगी. और आजकल मैं चूँकि बहुत रिफ्लेक्ट कर रही हूँ कि मैं क्या कर रही हूँ, और आपको पता है मेरी दुनिया बिल्कुल बदल गई है, मेरा सारा काम बिल्कुल बदल गया है. तो मैंने बहुत डैमेज किया शहर को, फिनेंशियल ट्रेड सेंटर बना के या पी एस हाउस बना के. और इरशाद ने बात की क्लाइमेट चेंज की, जिसमें मेरा ख्याल है कि इस तरह की इमारतों ने यू नो शहर में आलूदगी जो फैल रही है, जिस तरह से चीज़ें हो रही हैं, चलने की जगह नहीं है, कॉन्क्रीटाइज कर दिया हमने हर तरफ. आपकी जो पेवमेंट में कोई पानी अंदर नहीं जाता, सारा पानी हम समंदर में फेंक देते हैं. मतलब इतनी सारी चीज़ें हो रही जो बहुत गलत हैं, और जो हम सबको बचा सकते हैं. और आप लोग जो यंग लोग यहाँ पे, ये आपका अब काम है ना, ये माशाल्लाह इतने सारे बच्चे यहाँ बैठे, सब एनर्जी के हो आप लोग, कहाँ गए हो सारे एनर्जी हो? विच वन इज दैट? कराची यूनिवर्सिटी. यू आर वेरी गुड, आई एम सो हैप्पी टू सी. आई होप देयर विल बी मोर एंड मोर स्टूडेंट्स कमिंग इन हियर. तो ये आप लोगों का, आप लोगों की अब यू नो शहर आपका है, ये आपको बचाना है. And I'm hoping that there'll be whole forces now working together with, you know, organizations spearheaded by people like Irshad, who will take care of the city, because that's what we all need to do. So मैं अभी ज़्यादा बाद में शायद बात करना थोड़ा चाहूँगी, लेकिन अभी मैं चाह रही थी, क्योंकि टॉपिक मेरा जो दिया है जुनेद ने मुझे, वो कराची शहर को के बारे में है. और उप्स, और ये कि टाइटल इट कराची इन द मिरर ऑफ हिस्ट्री. तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, अगर आप लोग ने किसी ने मेरी किताब देखी हो जो मैंने बहुत साल पहले बड़ी मेहनत से लिखी थी अपने बेटे के साथ, जो ज़माने में हार्वर्ड में पढ़ रहा था. तो शहर जो है ये एक्चुअली इसके सिला जो है वो कुरकाला से मिलता है, जो कि अलेक्ज़ेंडर के ज़माने में था. और मैंने नक्शा पुराना मिला, इस पर क्रॉची लिखा हुआ है, के आर ओ टी सी एच ई, और उससे पता चलता है कि ये एग्जिस्टेंट था उस ज़माने में.
और हमें ये भी पता है कि नियाकस जो था उनका जो एडमिरल था वो यहीं से वापस गया है. तो इट्स एज फार बैक इज दैट दैट वी कैन यू नो थिंक ऑफ कराची. इसके अलावा आपको पता है कि देबल जो है मोहम्मद बिन कासिम का, वो भी कहा जाता है कि यहाँ पे ज़रूर वो भी आया था. इसके अलावा जो एक कराची जो गोट का हमें जिक्र मिलता है 1700 में मिलता है ये. और फिर एक जॉन पोर्टर था जो अंग्रेज़ एक नेवल ऑफिसर था जो इधर आया, और उसके भी जर्नल में हम देखते हैं कि उसने उसको क्रॉची टाउन कहा, CROCHEY टाउन. और ये उस ज़माना था जबकि मियाँ सरफराज कलहोड़ा की हुकूमत थी यहाँ पे. फिर 1799 में कराची कहा जाता है, तब ये हमारे जो मियाँ सोहराब तालपुर हैं उनके ज़माने का हमें खबर मिलती है. फिर कराची पोर्ट इसको कहा गया, हेनरी पॉटिंजर एक था जिसने यहाँ के काफ़ी इसके बारे में लिखा, पूरे सिंध के बारे में लिखा, और वो मियाँ ग़ुलाम अली तालपुर के ज़माने में 1809 में आया. फिर हमें 1830 में बे ऑफ कराची अलेक्जेंडर बर्न्स के जर्नल में मिलता है. अगर आप लोग जानते हो कि ग्रेट गेम खेला गया था 1801 एंग्लो अफगान वॉर एंड सो ऑन, उसके लिए फिर जब ये बाकायदा बर्न्स जो है यहाँ से गया, ही बिकेम वेरी फेमस, ही गॉट किल्ड एक्चुअली इन अफगानिस्तान. और ये था मियाँ मुराद अली तालपुर के ज़माने में. और फिर आप सबको पता है कि 1843 में नेपियर ने कब्ज़ा कर लिया सिंध के ऊपर, और बड़ी जब वो अरमियाने में बड़ी ज़बरदस्त फाइट हुई, और ये सब जो पूरा सिंध था वो उनके हुकूमत में चला गया. अभी के हमें काफ़ी सारे स्केचेस मिलते हैं पुराने, जिसमें ये पता चलता है कि एक फसील थी यहाँ पर, जिसका अभी नाम अगर आप देखें, ये हम जहाँ खड़े हैं ये सबसे ज़्यादा कदीम इलाका कराची का है. और जब भी शाह साहब ने बताया आप लोगों को कि ये यहाँ पे जो क्वार्टर्स थे यहाँ इतने ये जो आपस में बिल्कुल जुड़े हुए हैं, ये जो ओल्ड टाउन था उसके साथ बनी, और वो जो खुद है उसके पास अब सिर्फ एक रैम्पर्ट रोड रह गया है. जो फसील थी वो सारी ख़त्म हो चुकी है, मगर रैम्पर्ट रोड अभी भी है जो ओल्ड टाउन को इंसर्कल करता है. और हम जहाँ हैं, आप लोग किसी को पता है ये कौन सा क्वार्टर है? एनीबॉडी, कौन सा क्वार्टर, हम कहाँ खड़े हैं? नोबडी नोज. सॉरी, नो आई एम सॉरी, यू आर लिटिल बिट ऑफ. दिस इज मार्केट क्वार्टर. जेल विल बी वेयर द केएमसी बिल्डिंग इज. ओके, सो वी नीड टू नो दिस आर द क्वार्टर्स ऑफ द सिटी ऑफ कराची. और ये अगर आप एक मैप देखें मेरी किताब में, अगर आप लोग देखेंगे, मुझे पता नहीं जो आर्किटेक्चर स्टूडेंट्स हैं कोई मेरी किताब देखी है कराची पे, आप लोगों ने एनीबॉडी हैज लुक्ड एट इट? देख लो, गुड, आई एम सो हैप्पी टू हियर दैट. कुछ तो पता चले आप लोगों को शहर का बहुत जरूरत. सो आई विल जस्ट गो ऑन टू से कि ये बहुत सारा मवाद हमारे पास है जिससे हमें पता चलता है कि कराची कैसे डिवेलप हुआ. मगर मेरे ख्याल में सबसे जो अहम बात है वो ये वाली है कि इससे हमें पता चलता है कि कराची की नेटिव कम्युनिटीज कब आगे बढ़ी, कौन सी कब आगे गई. हमने ये भी देखा कि जब अंग्रेज़ आया 1843 में, पहले 1839 में भी आया, 1839 में उसकी फोर्सेस यहाँ पे थी, बंदे वेल फॉर द फर्स्ट अफगान वॉर, लेकिन ये कि वो फिर ज़्यादा उन्होंने कोई ख़ास काम नहीं किया. लेकिन 1843 में ऑफकोर्स नेपियर ने जब इसको एनेक्स कर लिया, तो फिर ये हुआ कि उन्होंने शहर को फिर नेपियर ने, आपको पता है, इसको कैपिटल बनाया, क्योंकि तालपुरों का कैपिटल तो हैदराबाद में था, और हैदराबाद जो था उसमें एक ज़बरदस्त एक टावर है, राउंड टावर, जो एक्चुअली एक आर्टिस्ट है, तो बहुत खूबसूरती से उसको रिकॉर्ड भी किया हुआ है. उसमें सारा जो वेल्थ था ना तालपुर की, वो वहाँ पे थी. तो इन लोगों ने जब कब्ज़ा किया तो वहाँ से जाकर पहले सारी वेल्थ उनकी निकाल ली तालपुर की, और फिर नेपियर ने कहा कि मैं इसको बनाऊँगा जो है जो कैपिटल ऑफ सिंध. मेरा ख्याल है वो भी कोई अलेक्जेंडर के उसमें थे कि वो भी कहीं ना कहीं उसी तरह से नए नए शहर बसाए. तो आपको ये भी याद है कि उन्होंने कहा जब इस पर कब्ज़ा किया तो कहा पिकावी, विच मैन सेड आई हैव सिंड SINED, इट कैन बी इंटरप्रेटेड दैट वे, और SIND. सो पिकावी मीन्स आई हैव सिंड, बट ही सेड इट बिकॉज़ आई हैव सिंड, SIND. सो नेपियर साहब को बड़ी उम्मीदें भी थी कराची से, और उन्होंने कहा भी कि ये तो बड़ा ज़बरदस्त बन जाएगा. फिर एक्चुअली अंग्रेज़ों ने इसको डिवेलप करने में बहुत हिस्सा लिया. लेकिन उन्होंने क्या किया कि ज्यूल सिटी मेरी किताब का नाम है, उसकी वजह ये है कि ये ड्यूअलिटी जो हम सब जगह देखते हैं जहाँ पे कि कॉलोनियल रूल रहा है, कि जो हमारे हुक्मरान थे वो अलग रहते थे, और जो हमारे नेटिव थे उनके लिए वो ब्लैक टाउन कहलाता था. तो देयर वाज दिस यू नो दिस काइंड ऑफ डाइवर्जेंस कि एक तरफ ब्लैक टाउन है और एक तरफ वाइट टाउन है. तो ज़्यादा तरफ को जो उनका तवज्जो थी उनकी, वो वाइट टाउन पर थी. अभी हमें पता है कि हमारे जैसे सोदर साहब हैं वो वहाँ रहते हैं ना क्लब रोड के ऊपर, जो पहला कमिश्नर सिंध का जो दफ्तर था है ना, तो वो सिविल लाइन्स में है. सिविल लाइन्स वॉज आफ्टर द टॉप प्लेस. उसके पास ही आप देखें आगे जाके वो है सिंध क्लब है,
अगेन वो भी सब उनका अंग्रेज़ों का और नोन एज द वाइट मैन्स क्लब. आज भी जो लोग हैं उनको मैं ब्लैक इंग्लिश में नहीं कहती हूँ एक्चुअली. सो वो लोग वहाँ पे हैं और वो भी सिविल लाइन में. फिर आप देखें फ्रे हॉल वो अंग्रेज़ों का था, हमारा नहीं था. वहाँ नेटिव तो कदम भी नहीं रख सकता था. और मैं आपको ये भी बता दूँ कि सिंध क्लब में इवन आफ्टर पार्टीशन लियाकत अली खान हु लिव्ड जस्ट अक्रॉस द रोड कुड नॉट एंटर सिंध क्लब अंटिल 1950. यू नो दिस, क्योंकि अंग्रेज़ वहाँ पर अभी मौजूद था. तो ये हमारी तारीख है. लेकिन हमको ये भी पता है कि जो चीज़ें हमारी बनाई गई हैं, फॉर इंस्टेंस ये सारा इलाका नेटिव्स का था. डेंसो हॉल वॉज द फर्स्ट बिल्डिंग फॉर द नेटिव, जहाँ पे वो कॉन्ग्रीगेट करते या वहाँ लाइब्रेरी बनी थी वो नेटिव्स के लिए थी, वरना उससे पहले सब कुछ वहीं बाहर था. लेकिन जो चीज़ें बनाई गई हैं उसमें नेटिव्स का बहुत बड़ा हाथ है. तो ये सारा जो हेरिटेज है एक्चुअली हमारा अपना है. वी मस्ट अंडरस्टैंड दिस. अंग्रेज़ के ज़माने में बना ज़रूर है, हमारे मेसन थे, हमारे लोग थे, हमारे क्राफ्ट पर्सन थे, उन्होंने इसको बनाया. तो ये हमारे लिए बहुत अहम है. और हमारा जो शहर है इसकी जो तारीखी इमारतें यही हमें शनाख्त देती हैं. इनसे पता चलता है कि हम कराची के हैं या कराची ख़ुद क्या है. और अगर हम इनको नहीं बचाएंगे तो आई एम अफ्रेड टू से कि ये बहुत कुछ जो है ख़त्म हो जाएगा. तो मेरे पास बहुत सारा मवाद है लेकिन मेरा ख्याल है कि इस वक्त ये शायद मौका नहीं है. अगर आप चाहेंगे तो मेरा ले करके आप तस्वीरें डाल दीजिएगा कराची की. क्योंकि फॉर इंस्टेंस कमिश्नर कचहरी जो सबसे पुरानी बिल्डिंग अभी सर्वाइविंग वही है 1855 की है, जिसको मैं समझती हूँ थोड़ा सा जेंट्रीफाई कर दिया गया है. इट इज़ मच मोर इम्प्रेसिव देन इट वाज व्हेन इट वाज लाइक अ बैरक, बट इट वाज सो. क्योंकि अंग्रेज़ आपको पता है ये बना था उस ज़माने में जब अभी ईस्ट इंडिया कंपनी बहादुर का रूल था. तो वो बहुत पैसा बचाने की बात करते थे, रिसाइकिल करते थे. ये तो 1857 के बाद जब क्वीन विक्टोरिया ने टेकअप किया, फिर ही आपका इंपीरियल पावर आ गई, फिर आपके पास बिल्डिंग भी और बड़ी बड़ी बननी शुरू हो गई वगैरह वगैरह. एनी हाउ तो ये, और इसके साथ जो स्टेशन कमांडर्स ऑफिस है अगर आप लोगों ने देखा हो वो 1856 का है. बदसूरत अगर और ओल्ड गवर्नर हाउस जो था वो भी 1856-57 में बना था और वो सिर्फ दो मंजिल का था और बहुत ही मॉडर्न था, नॉट व्हाट इट इज नाउ. फिर चर्चेज बहुत सारे बने. ऑफकोर्स एज यू नो जो हमारी बिल्डिंग्स हैं वो दिखाती हैं कि अंग्रेज़ पहले हमें सब्जुगेट करना चाहता था. तो क्लासिकल स्टाइल था. फॉर इंस्टेंस नेपियर बैरक्स को आप देखें, उसमें आर्केडिंग है और इम्प्रेसिव इस लिहाज से. और जब बाद में 1857 के बाद फिर बहुत सारे जो आए लोग एडमिनिस्ट्रेटर्स आए, देखे मैस क्रिश्चियन सोल्जर्स, तो आप इंडो गॉथिक नज़र आता है. जैसे ये वाला इसमें आपको देखते हैं इंडो गॉथिक या गॉथिक क्लासिकल स्टाइल, गॉथिक स्टाइल का यहाँ पर रिवाइवल का यहाँ पर असर है. और फिर जब हमको पता है कि 19th century में जबकि बहुत सारी नेशनलिस्ट मूवमेंट शुरू हो गई, आपको पता है ना ये बात कि जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद बहुत सारे लोगों ने कहा ये यू नो क्यों अंग्रेज़ जो है कब्ज़ा करके और किस तरह से कर रहे हैं. और फिर बहुत सारी तंजीमें 1888-1880 वगैरह में चली. तो फिर अंग्रेज़ ने सोचा कि हाँ, पहले तो वो हमारी कदरों को बिल्कुल नहीं चाहते थे देखना भी, लेकिन फिर उन्होंने सोचा कि हाँ, अब देखें इनको कैसे समझाएं कि हाँ भाई हमें भी इनकी कदर है. तो एक बेनेवोलेंट फेज़ आया, इसको माई बाप का फेज़ हम कहते हैं. उसमें फिर बिल्डिंग्स ऐसे बनी जिसमें कि जो तारीखी इमारतें पुरानी थी मुग़लों की उसमें से उन्होंने चीज़ें ली. फॉर इंस्टेंस अगर आप KMC बिल्डिंग को देखें तो उसमें डोम्स हैं जो पहले मुश्किल से कभी इस्तेमाल हुए थे. या फिर अगर आप मोहट्टा पैलेस को देखें या फिर आप हिंदू जिमखाना को देखें जो बिल्कुल रेप्लिका बन गए एक तरह से मुग़ल पीरियड के. ये सारा कुछ इसलिए आया कि अंग्रेज़ ने सोचा कि अब इनको थोड़ा बहुत कहें कि हाँ भाई हमें भी तुम्हारी कदर है. लेकिन हमें मालूम है कि वो बड़ी मुश्किल से उन्होंने आज़ादी दी. तो लिहाजा जहाँ तक इसका ताल्लुक है, क्लब्स बने, सिंध क्लब बना, जिमखाना क्लब बना, ये सारे जो थे ये ज़्यादातर जो थे वो वाइट पॉपुलेशन के लिए थे. और आपको बात ये भी पता है कि जब लोकल तंजीमें आगे बढ़ी हैं, जैसे जो पारसीज आए, पारसीज ने बहुत शहर को खूबसूरत किया, आप लोग सब जानते हैं उनकी बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है यहाँ पर, क्योंकि वो बहुत पहले आगे बढ़ गए. फिर हमने देखा क्रिश्चियंस ने गोवा पोर्चुगीज़ हॉल बनाया, उनकी भी बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है. फिर हमने देखा हिंदूज और आगे आए, उनकी भी बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है क्योंकि उन्होंने डीजे सिंह कॉलेज बनाया, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बनाई. और फिर मुसलमान सबसे आखिर में आगे आए, ये भी आपको मालूम है. ये जब आए, जब सिंध मदरसा बना और हसन अली अफंदी साहब ने उसको बनाया. और उस ज़माने में एक बड़ी चीज़ जो जा रही थी कि हसन अली अफंदी वकील खुदा करे तुमको जलील, मतलब इतनी अपोजिशन थी उनके खिलाफ. बट सो दैट्स हाउ वी ऑल केम फॉरवर्ड एंड वी एक्चुअली ओवर ग्रेट डेट टू पीपल लाइक हसन अली अफंदी जिन्होंने शहर को इतना कुछ किया. तो फिर भी और भी चीज़ें बनाई गईं एंड सो ऑन. तो मुसलमानों ने फिर आके इसमें बहुत सारा हिस्सा लिया. तो ये हमारी तारीख है.
मैं सिर्फ ये चाहती थी कि मैं आपको इसे रोशनाश करूँ कि आप लोग प्लीज़ देखें कि ये चीज़ों की अहमियत कितनी ज़्यादा है। इसका मैं ये भी आपको बता दूँ कि हेरिटेज फाउंडेशन ने काम इसकी डॉक्यूमेंटेशन का शुरू किया था इन द लेट 1980s, और 90s में हमने इसके कई सारे डॉक्यूमेंट्स छापे कि कौन कौन सी बिल्डिंग बचानी है। तकरीबन 600 बिल्डिंग्स हमने आइडेंटिफाई की। फिर एक हमने लॉ बनवाया जो असेंबली से पास हुआ, विच वॉज कॉल्ड हेरिटेज लॉ, हेरिटेज प्रिजर्वेशन लॉ 1994। उसमें जो अभी जो हमारे प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर हैं उनके वालिद जो हैं उनका बहुत बड़ा रोल था, क्योंकि उन्होंने मुझे पता नहीं किस सिलसिले में बुलाया, तो मैंने कहा जी मैं तो ये चाहती हूँ कि किस तरह से आप हेरिटेज को बचा दें इस शहर के और सिंध के पूरे। तो उन्होंने फिर बड़ी मेहरबानी की और फिर ये बाकायदा लॉ आया। जो बात नहीं कि हमारे इरशाद अली सौदे साहब ने, वो ये कि यहाँ पे बहुत इंक्रोचमेंट थी और बिल्डिंग्स के ऊपर इंक्रोचमेंट थी और कहाँ कहाँ नहीं थी वो सारी हटाई गई हैं। ये एक बहुत बड़ा कमाल हुआ है, क्योंकि कोई भी बिल्डिंग जो है कोई टच नहीं करने देता, और यहाँ से सड़क से भी ऑफकोर्स इंक्रोचमेंट गई। और अब ज़रा सी मैं आपको कहानी इसकी बता दूँ कि क्यों हुआ कैसे, ये जो अगेन इन्होंने सब तो बताया लेकिन वो नहीं बताया कि उनका अपना रोल उसमें बहुत बड़ा था। और वो ये कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ऐलान किया कि ग्लोरी ऑफ कराची शुड बी ब्रॉट बैक, तो तब ये हमारे चीफ सेक्रेटरी मुमताज़ इरशाद साहब के साथ होते थे, और फिर एक बहुत बड़ा फोरम ऑर्गेनाइज किया गया उसमें आर्किटेक्ट्स का भी और प्लानर्स का भी। तो इत्तेफाक से मुझे भी शामिल कर लिया गया, क्योंकि मैं तो वैसे बहुत सालों से बाहर थी, डिज़ास्टर एरियाज में काम कर रही थी। तो जब मुझे कहा गया जी ग्लोरी वापस लानी है, तो मैंने कहा जनाब ग्लोरी तो जब आएगी जब यू नो हम अपनी तारीखी इमारतें बचाएंगे। एंड दे वर वेरी काइंड, ने कहा अच्छा जी बताइए क्या कर सकते हैं। तो फिर मैंने अपना ख्वाब बयान किया कि मैं चाहती हूँ कि जब चलूँ केपीटी से चलूँ बेसिकली, तो चलते चलते रविशों पर मैं एम्प्रेस मार्केट पहुँच जाऊँ किसी तरह से, और रास्ते में ट्रैफिक ना मिले और दरख्त लगे हों और चीज़ें हों। तो मेरा तब तो एक ख्वाब था। और फिर मुझे कहा इन्होंने कि अच्छा फिर आप बनाइए। तो वो हमने ट्रेन कम से कम डेंसो हॉल से लेके और कस्टम हाउस तक बनाती है, जो कि बिल्कुल बीच इलाके में से होके जाती है, जहाँ बहुत सारी तारीखी इमारतें अब भी सलामत हैं। और फिर जब ये हो गया तो और वो फिर हमारे इफ्तिखार शलवानी थे कमिश्नर, उन्होंने उसको नोटिफाई करवा दिया। सो नाउ ऑल ऑफ अस कैन टुगेदर एक्चुअली मेक दिस होल ट्रेल ऑफ 2 kilometers लॉन्ग, इट इज़ अप्रूव्ड एज अ वॉकिंग स्ट्रीट। और अगर हम ये बचा दें और साथ में बिल्डिंग्स को बचा दें, इतफाक़ से मैं बहुत अरसे से चाहती थी कि यहाँ करें। हमने जब डेंसो हॉल को ठीक करना शुरू किया तो ये देखा, हमने यहाँ की स्टडी की, पूरा इसका जो 5 quarters हैं, मार्केट, नेपियर, बंदर, मच्छी म्यानी एंड ओल्ड टाउन क्वार्टर, इसकी हमने सारी मैपिंग बिल्कुल केयरफुली की है ऑफ हेरिटेज बिल्डिंग्स। इस गली में खुद 12 इमारतें हैं जो कि हेरिटेज की हैं, जो हमें बचा देनी चाहिए, क्योंकि अभी आपको पता नहीं मालूम हुआ कि नहीं, एक बिल्डिंग अक्रॉस द रोड थी मुराद खान को रोड की उस तरफ, जो अभी अगले रोज़ गिरा दी गई है। नाउ इट वाज नोटिफाइड अर्लियर बट एट सम पॉइंट इन टाइम इट वाज डी नोटिफाइड एंड देन इट वाज डिमोलिश्ड। वी विद आवर ग्रेट यू नो योर एसी आपके जो हैं उनके साथ, मिशेल के साथ, वी वेंट टू विजिट इट एंड यू नो ओवर द वीकेंड दे जस्ट डिमोलिश्ड इट। तो ये जो डेमोलिशन है इट्स हैपनिंग ऑल द टाइम, आपको पता नहीं चलता, अंदर अंदर से बिल्डिंग खोखली कर रहे हैं सब लोग। ये बड़ा अच्छा इनका पूरा प्लान है जुनेद का, कि इन सबको फोटोग्राफ करेंगे, बाकायदा डिजिटल मीडिया पर जानेंगे ताकि लोगों में शऊर हो, ताकि स्पेशली यंग जनरेशन जो सोशल मीडिया पर काम करती है वो आगे आए। और आपको शायद ये भी याद हो, आप बहुत सारे तो यहाँ बच्चे हैं लेकिन शायद पुराने लोग जो उनको याद हो कि सन 2000 में हमने बाकायदा यहाँ कारवान कराची हम पूरे शहर में करते थे, एंड देट वॉज टू रियली ब्रिंग अबाउट अवेयरनेस अबाउट द सिटी, द हेरिटेज ऑफ द सिटी ऑफ कराची। और मेरा ख्याल में मैं चाहती हूँ कि ये बिल्कुल कारवान की सड़क बन जाए, यहाँ पे कल्चरल एक्टिविटीज़ हों यहाँ पर। और जैसा इरशाद साहब ने बिल्कुल सही कहा है कि यहाँ पे ये दिस इज़ नाउ अ प्लेस विच कैन बी यूज फॉर ऑल काइंड ऑफ एक्टिविटीज़, यहाँ पर हम अच्छी अच्छी बातें करें, यहाँ पे सबको बातें बताएं जो सही होनी चाहिए, जो हमारे मुआशरे को बेहतर करें। और ये जो हम बात करते हैं, यू नो देयर इज जस्ट सो मच इनजस्टिस इन आवर वर्ल्ड एवरीवेयर, एंड आई रियली फील के वी ऑल हैव टू वर्क टूवर्ड्स बोथ सोशल एंड एकोलॉजिकल जस्टिस। हम गरीबों का भी ख्याल करें, हम और लोगों का भी ख्याल करें, साथ साथ हम माहौल का भी ख्याल करें, क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे तो जो आपका प्लानट है ये ख़त्म हो जाएगा। और COP26 अभी हुई है, क्लाइमेट चेंज का जिक्र किया इरशाद साहब ने, वो बिल्कुल सही है। जब तक हमारा ये फोकस नहीं होगा, हमारे शहर सारे ख़त्म हो जाएंगे, हमारी बस्तियाँ सारी ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि अनलेस यू नो राइज ऑफ टेम्परेचर इज केप्ट टू बिलो 1.5°C, जो कि सबने ये कॉप पेरिस एग्रीमेंट में हुआ था 2017 और 18 में,
अब 26 मंथ ने फिर दोबारा रेटिफाई किया. वी ऑल हैव टू वर्क टूवर्ड्स इट. एंड आई वॉन्ट टू स्पेशली एड्रेस स्टूडेंट्स ऑफ आर्किटेक्चर हु विल बी बिल्डिंग. एंड यू रियलाइज दैट कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री एक्चुअली इज द वर्स्ट पोल्यूटर ऑफ एवरीथिंग. 40% ऑफ एनर्जी इज यूज इन जस्ट सीमेंट एंड स्टील. और आपको खुशी होगी कि अभी एक्चुअली एनर्जी की बच्चियाँ यहाँ पर हैं कि नहीं मुझे मालूम नहीं, जिन्होंने बैम्बू बनाने में उठ जाओ तुम्हारी तालियाँ होनी चाहिए. ओके वेरी गुड. वर्किंग विद बैम्बू स्ट्रक्चर्स और मिलान में बच्चों ने वहाँ पर काम किया. और अब इंशाल्लाह विल बी सिलेक्टिंग टू ऑफ देम फ्रॉम हियर. देयर विल बी टू फ्रॉम बांग्लादेश विल गो टू लंदन एंड बिल्ड देयर ऑल्सो इन बैम्बू बिकॉज वी हैव टू लोअर द कार्बन फुटप्रिंट. सो ऑल ऑफ अस हैव टू बी माइंडफुल. और ये जो एक एग्जाम्पल बना दिया है एज शाह साहब ने कहा है, इट्स अ वेरी गुड एग्जाम्पल ऑफ अ रियल पार्टनरशिप, अ पार्टनरशिप ऑफ सिविल सोसाइटी, ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड ऑफ द स्टेक होल्डर्स हियर द शॉपकीपर्स. क्योंकि अगर ये सब मिलके ना होता तो हम मैं चाहे कुछ भी कंसीव कर लेती, मैं तो 40 साल से सोच रही हूँ, मैं ये कभी भी ना कर पाती. तो रियली आई वुड लाइक ऑल ऑफ यू टू गिव अ बिग हैंड टू ऑल आवर शॉपकीपर्स हियर एंड शाह सोदर एंड कराची एडमिनिस्ट्रेशन. थैंक यू सो मच. आई एम जस्ट सो वेरी थैंक यू वेरी मच. वेरी काइंड. नासिर सुरू, आई एम अ डिप्टी डायरेक्टर इन एनर्जी डिपार्टमेंट. Gamdap Singh, actually I just want to ask you one question that has compound effect that you see, I mean, I curse myself that I am a little filthy and profane in a way that because I don't sort of take care of my surroundings, right? First I need to take the blame myself and to society, you see. Before I got married, I used to throw everything on the street, and then my wife sensitized me, and then I now preserve everything and just put it in a bin. Now the thing is, it radiates to society, a home to home, the neighbor to neighbor. So the filth that we have in a society, is how to really minimize it, because when you're throwing garbage on the street, it gets burned. And environmental, it prones to certain emissions, and then society, gets polluted. Now, how to really sensitize people? I have to rack my brain to understand this, because people throw everything on the street, and then they think it's just. Is there? देखो बस ये बात ही वाली है. जब तक हम ये समझते हैं किसी दूसरे की चीज़ है. जब तक हम ये समझते हैं कि हम अभी भी कॉलोनियल रूल में रह रहे हैं जबकि वो अंग्रेज़ के ज़माने में हम हैं. थैंक यू सो मच. थैंक यू. जब तक हम ये समझते हैं कि हम अंग्रेज़ के ज़माने में वही आके सब कुछ करे, क्योंकि वो तो सब कुछ ले ही जाता है. हमने अभी तक ये नहीं समझा कि सब चीज़ें हमारी अपनी हैं. जो हम करते हैं इसको अपने साथ को हम साथ वालों को डैमेज करते हैं. ये हमें देखना चाहिए. देखिए कोविड-19 ने हम सबको सिखा दिया कि अमीर और गरीब की अब कोई तफरीक नहीं है. जो चीज़ अमीर अपने लिए करता है उसको वो गरीब के लिए वही चीज़ करनी पड़ेगी. अगर नहीं करेगा तो उसकी भी जान उतनी ज़्यादा रिस्क पे है जितनी कि गरीब की है. तो मेरे ख्याल में ये बात सबको अब समझनी होगी कि भाई हमें ना सिर्फ अपना ख्याल करना है बट अब आसपास के लोगों का ख्याल करना है. ये जो सोशल जस्टिस की बात है ना, ये बहुत अहम है. ये पूरा मुआशरा हमारा जो है इसको देखना होगा कि सिर्फ अपना ही ख्याल ना करें, अपने साथ जो है उनका भी ख्याल करें. और जब तक हम ये नहीं करेंगे ये आपका गार्बेज ऐसे ही रहेगा. तो लिहाजा प्लीज़ आप सामने आइए. सिर्फ अपना खाली करने से अब काम नहीं चलेगा कि आपने अपना संभाल दिया. अब आपको लेके बाकायदा कैंपेन चलानी होगी. आप यहाँ के तकरीरें करें ना, आप यहाँ के बात करें कि हाउ कैन पीपल लिव विदाउट हैविंग थ्रोइंग स्टफ ऑन द स्ट्रीट, या गिराएं अगर फेंकें तो उठा लें फौरन. तो ये मेरे ख्याल हम सबको मिलके करना पड़ेगा. वी हैव टू मेक कैंपेन्स आउट ऑफ इट. और इसीलिए जो खुली जगह है ना, जो अभी इन्होंने बात बहुत सारी बातें की शाह साहब ने, मैं सबको आपको क्या उनको बताऊँ, उन्होंने जो कहा ओपन स्पेसिस जो हैं जो इनक्रोच हो गई, ये अब हमारे पास कोई जगह नहीं रह गई सिवाय हमारी इन सड़कों के, जिनको हम एको एंक्लेव बना दें जैसे ये बनाई गई है, क्लाइमेट स्मार्ट बना दें जैसे ये बनाई गई है. तभी हम एक दूसरे का ये ओनरशिप डेवलप करेंगे. और सबको अब इसमें अपना अपना हिस्सा डालना होगा, चाहे काम से डालें चाहे पैसे से डालें. क्योंकि अगर हम यही सोचते रहेंगे कोई और आके करेगा तो ये कभी भी नहीं होना है. तो इफ़ यू वॉन्ट टू डू समथिंग प्लीज़ गेट अप एंड लेट्स गेट गोइंग. आई एम देयर एंड ही इज़ देयर एंड ऑल ऑफ अस आर देयर टू हेल्प आउट. तो लिहाजा आप लोग सोचें जो करना चाहते हैं. क्यों मैं आप सही कह रहे हो, आई एम ऑफरिंग ऑन योर बिहाफ इज़ वेल. वी शुड डू इट एंड वी कैन डू इट.
ऐसी भी कोई बात नहीं. अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज सैयद अहमद शहजाद, आई एम स्टूडेंट ऑफ आर्किटेक्चर फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ कराची. माय क्वेश्चन इज, व्हाट शुड बी द फर्स्ट स्टेप टू प्रिजर्व द आर्किटेक्चरल हेरिटेज ऑफ कराची? द फर्स्ट स्टेप ओनली, are you asking for something that you can do? Yes. All right. You know, we've had a lot of work done by students when we used to organize them just to clean the facades of the city. आपको पता नहीं, आप तो बहुत बच्चे हो भी सब लोग, तो आपको याद नहीं और ना पता होगा, लेकिन सन 2000 से लेकर 2005 तक हमने बहुत हेरिटेज की बिल्डिंग जिनको धोया है खुद मिलके. और मेरा ख्याल है अगर आप लोग अपनी तंजीमें बनाओ, अपने ग्रुप्स बनाओ, एंड देन लेट्स सिट डाउन एंड सी व्हाट कैन बी डन. फॉर इंस्टेंस, अभी विद कोऑपरेशन ऑफ डीसी साउथ, वीव टेकन अप अ बिल्डिंग हियर कॉल्ड फजल मैंशन, इन विच आर एसी हैज आल्सो बीन वेरी एक्टिव. और यहाँ अनफॉर्चुनेटली आज वो हमारा नहीं आ सका, सुहेल कलहोड़ो, बट वी गॉट एक्सेस इन टू द बिल्डिंग एंड फाउंड कि वहाँ इतना गंद और गलाजत और हर तरह के तरीके हुए थे, गिरा दिया जाए उसको. तो ये बहुत सारी जो हमको पकड़नी है. और जब हमारे साथ एडमिनिस्ट्रेशन साथ और कहती है कि हाँ बताएं हम रोकने को तैयार हैं, तो हम लोग उठ के क्यों नहीं कर रहे हैं? वेयर द सिविल सोसाइटी, हम क्यों बैठे हुए अपने अंदर, यू नो, अपने जगह पर आइए, आप सामने आइए, मेक अ ग्रुप, इन्फॉर्म अस, एंड यू नो, विल सी हाउ वी कैन कैरी ऑन. दिस प्लेंटी डू, एंड आई नीड यंग पीपल. हाँ, क्योंकि आपको पता नहीं, मालूम है, आई एम 81 ईयर्स ओल्ड. अच्छा, प्लीज रिमेंबर दैट. अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज आयशा गजर. और यास्मीन साहिबा, बहुत वाज वेरी एजुकेटिव टू लिसन टू यू. मेरा ये सवाल है कि एक तरफ हम आर्किटेक्चरल बिल्डिंग्स और हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स को इस तरह प्रिजर्व करना चाह रहे हैं शहर में, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि 35-35 फ्लोर के सीमेंटेड जंगल बन रहा है कराची. यानी ये छोटे पैचेस बहुत ज़बरदस्त है कि हम ग्रीनरी भी ला रहे हैं, लेकिन कितने हम इतनी उससे, मतलब हज़ार गुना ज़्यादा जो हो रहा है कि ना कराची में सीवरेज सिस्टम है, ना बिजली सिस्टम है, ना पानी सिस्टम है, खड़े हुए जा रहे. तो उस तनाज़े को, उस कॉन्ट्रडिक्शन को किस तरह से हम मैनेज कर सकते हैं? एंड इसमें ज़ाहिर है सब शामिल हैं, आप शामिल हैं, एडमिनिस्ट्रेशन वाले शामिल हैं, तो उसमें हम किस तरह कर सकते हैं मैनेज? ओके, आपने बहुत एक दुखती रग मेरी आपने छेड़ दी है बहुत ज़्यादा. इसकी वजह ये है कि ऑफ कोर्स वी नो, फॉर इंस्टेंस, ग्रीनलेज बैंक बिल्डिंग, मैंने ज़्यादा जिक्र नहीं किया, मेरे पास नोट्स तो बहुत सारे थे जो मैंने बनाए थे. वो आपको पता हो शायद कि सिर्फ 3 इमारतें हैं पूरे शहर में जो कि पिंक जोधपुर स्टोन से बनी हुई हैं. उनमें ऑफ कोर्स एक भट्टा पैलेस है विच इज़ सो वेल नोन, इज ऑल्सो वन दैट इज़ हमारा जो ये हिंदू जिमखाना है उसमें भी इस्तेमाल हुआ है. आई एम सॉरी, देयर बिफोर, और कुछ हमारा स्टेट बैंक की बिल्डिंग में भी इस्तेमाल हुआ है. और फिर हम देखें तो जो ये ग्रीनलीज बैंक की बिल्डिंग है जो 3 मंजिल की है, उसमें भी वो पूरी जोधपुर स्टोर से बनी, इट्स वेरी ब्यूटीफुल बिल्डिंग. इरशाद हिमसेल्फ हैव बीन सो एक्टिव, जैसे जिमखाना क्लब में उन लोगों ने कंस्ट्रक्शन शुरू की तो उन्होंने उनको मना करवाया, रुकवाया, इन पर ख़ुद केस चला है ना. तो ये बड़े अच्छी बातें हो रही हैं, लेकिन ये कि साथ साथ फिर अब ये भी हो रहा है, जो अमीर है, अगर कोई है, जैसे सिल्क बैंक इज़ नाउ वेरी पावरफुल एट दिस टाइम, वी नो दैट, उसके जो फंक्शनरीज हैं वो तो बैठे हुए हैं हुकूमत के अंदर, तो वो जनाब उनको मिल गई है. या जो कटक मैंशन है उसमें भी कोई ना कोई अमीर लोग बैठे होंगे, कोई ना कोई इन्फ्लुएंशियल होंगे, वही लोग करते हैं ना, गरीब तो नहीं करता ये सब कुछ है ना, वही कर रहे हैं ना. तो सवाल ये, उनको तो कोई दर्द नहीं है ना हमारे शहर का, मगर हम लोग क्यों नहीं उठ रहे हैं, हम क्यों इजाज़तें दे रहे हैं? और जो जो पास लॉज हैं वो भी गलत है ना. ये हाई डेंसिटी एक्ट इज़ द वर्स्ट थिंग पॉसिबल फॉर द सिटी ऑफ कराची. तो सब लोग उसके आड़ लेके करने में करते हैं. अब ये सवाल है कि आप कह रहे हैं कि आपके पास हीट आइलैंड बन रहे हैं, अर्बन हीट आइलैंड इज टेरेबल, पीपल डाई. आप देख रहे हैं अर्बन फ्लडिंग हो रही है, आई मीन एवरीथिंग इज हैपनिंग, इकोनॉमिक एक्टिविटी कम्स टू अ टोटल स्टैंड स्टिल, इट्स ऑल बिकॉज एवरीवेयर मल्टी स्टोरीज आर कमिंग अप. अभी तो बात सारी वाली है कि भाई खुदा के वास्ते बनानी छोड़ दो बिल्डिंग्स, ख़त्म हो गया वो दौर. अब जो पुरानी थी उसको आप रिसाइकिल करें, सर्कुलर इकोनॉमी वी आर टॉकिंग ऑफ. You know, we are talking of all kinds of other things. My own barefoot social architecture is all about this. कि आप ecological justice लेके आओ. आप ये injustices हमारी जो हैं, I mean, I keep on saying this, कि हम south में, global south में हमारे पास social injustices हैं, इनको हमें ठीक करना है, और ecological भी हैं, और वहाँ उधर भी वैसे यही हाल है कि वहाँ पर जो ecological injustices हैं यूरोप और ग्लोबल नॉर्थ में, वो भी हमें देखनी है, हमें सब पे दबाव डालना है. लेकिन हमारी हुकूमतें जो खुद कर रही हैं, मतलब अभी हमारे जो हुकूमत है, फेडरल गवर्नमेंट है, वो कहती है भाई मल्टी स्टोरी बनाते चले जाओ. भाई क्यों? हमारे इतने सारे पुराने हमारे शहर हैं जिनमें चीज़ें हमें पता हैं,
ये जो यहाँ पे तीन तीन दो दो तीन मंजिला इमारतें उसमें कितने लोग बसते हैं, कितने लोग रहते हैं और रह सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं। हमें हमें नहीं चाहिए मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स, बिल्कुल नहीं चाहिए। दे आर डिस्ट्रॉइंग आर एंटायर एनवायरमेंट। तो मेरा ख्याल है कि हमें आप लोग हो ऑल यू यंग पीपल शुड जॉइन है, आप लोगों को करना चाहिए। आप मत बैठ के देखो, ये तुम्हारा फ्यूचर है ना, ये करना होगा। मैडम थैंक यू वेरी मच, आई हैड अ प्लेजर टू वर्किंग विद यू फॉर लास्ट ऑलमोस्ट 15 इयर्स। और इरशाद साहब ने भी बड़ी अच्छी बात की। माय नेम इज मसूद आलम, आई एम प्रेजेंटली वर्किंग विद द क्लेक। मैडम बड़ा फाइन लाइन है अर्बन स्प्रॉल में, कंजर्वेशन में, प्रिजर्वेशन में। एक तरफ हम बात कर रहे हैं कंक्रीट की, दूसरी तरफ हम बात कर रहे हैं प्रिजर्व करने की, आबादी भी बढ़ रही है शहर की। तो व्हाट डू यू सजेस्ट, हाउ टू गो अबाउट इट, हाउ टू मैनेज द अर्बन स्प्रॉल, conserve the existing structures, but I am lost. I am frankly speaking, I am trying to find out a fine line. So with your expert opinion, can you guide us well? Thank you. Very interesting technical question. Yeah, it's an engineer's question. So he's a professional obviously, and he knows the city quite well. He knows what's going on. देखिए एक तो ये बात है कि urban sprawl happens because there is no planning basically, and also because I'm sorry to say, but where there's a lack of governance, where there's so much corruption, and especially there are land mafias everywhere, then it's very difficult to control anything. I mean, I know for sure that, for instance, the Chief Justice is saying, where is the master plan? We'd all like to know, where is the master plan? The master plan that was there finished long time ago, and in fact, the committee that our worthy Chief Secretary had formed, some of us worked on that. And for 2 years now, it is lying dormant. It's not been approved. In such conditions, it's of course very difficult. But having said that, I also have to tell you, there are possibilities of improving everything in pockets, okay? Ideally, of course, it should be everything done on a macro scale. And then you say, okay, fine, this is how we go about it. But we can't do it in this country. Yeah, America, it can't be possible. Lekin humare paas bahut saare examples hain. I call it, low rise high density, which you find in our old towns everywhere. Aap chahe Lahore chale jayein, Multan chale jayein, aap yahan chale jayein. Those are the examples we need today. Those are the rules we have to follow today. This whole thing about carrying on increasing the FAR. Dekhiye hame yaad rakhna chahiye ki jitna zyada hum FAR increase karte hain aur aapki building jati, utni aapko space bhi mein chhodni padti hai. Ye nahi ki aap space nahi chhodni hai. Usi tarah se aapko gaadiyan bhi itni sari chahiye. Agar aap yun sochein कि पिछले दिनों में जब कोविड हुआ तो बहुत सारे शहरों में गाड़ियां बंद हो गईं, एवरीबॉडी इज वर्किंग फ्रॉम होम, यू नो हाउ दे सर्वाइव, दे डिड इट ऑल राइट। तो अमेरिका का जो मॉडल है, न्यूयॉर्क का जो मॉडल है, वो तो हमें बिल्कुल नहीं देखना चाहिए, वो तो बिल्कुल नामुनासिब है। दैट्स वे कोविड स्प्रेड सो मच, यू नो। तो देयर इज अ होल मूवमेंट नाउ ऑन टॉकिंग ऑफ इको अर्बनिज्म, ऑफ कंट्रोलिंग डेवलपमेंट, ऑफ हैविंग एवरीथिंग लोकलाइज। आपको पता है कि जो मेरे गरीब दिन भिखारियों का जिक्र किया इरशाद साहब ने, वो जो हमारे थे वहाँ हमने उनको छोटी छोटी चीज़ें बताई हैं अंडर माई बेयरफुट सोशल आर्किटेक्चर बाजा, कि भाई तुम जो चीज़ बनाओ गरीबों में आपस में बेचो। मोस्ट ऑफ देम सर्वाइव्ड कोविड बिकॉज दे वर एबल टू मेक प्रोडक्ट्स दैट वर सोल्ड नियर बाय। सो लोकल मार्केटिंग, लोकल एक्सपर्टीज, लोकल एवरीथिंग हैज़ टू बी डन नाउ। तो लिहाजा मसूद, आई थिंक यू हैव टू नाउ थिंक इन अ डिफरेंट मैनर। हमें अपना पूरा माइंड सेट बिल्कुल बदल देना होगा, एंड देन वी कैन हैंडल इट, वी कैन हैंडल इट। Zafar, and thank you for inviting us all here, Ms. Lari. So my point is, we all have dreams and we all work hard for it, and we don't know if we could accomplish it or not, but still we try our best. So you have been working hard for all these years to accomplish your dream, and we are all looking forward to it. So what was the first thing that provoked you, that influenced you, that affected you to go for it? Like there must be something. We don't, you know, we are here, that boy asked you a question, how can I go for it, and what was the first step? So what was the thing that provoked you? Yeah, that's a very difficult question to answer, and that's a long time ago as well, you know. You must remember my age, which I don't forget, okay? So, of course, you know, if you see injustices around you, if you see things are not going as you think or what you think is right, because everybody has a sense of right and wrong. And agar aap ye samajhte hain ki aapke aas paas itni zyada halat kharab hai, to phir aap sochte hain ki bhai shayad main kuch kar sakun, hai na. To aur maine zindagi mein bahut kuch dekha,
और मेरा बैकग्राउंड कोई अच्छा नहीं था, इस वजह से कि बहुत ही प्रिविलेज था एंड आई डोंट लाइक इट, तो मुझे पता ही नहीं था कि मेरा मुल्क है क्या. सो आई वॉज वेरी लकी दैट माई हस्बैंड वॉज देयर, हु हिमसेल्फ ऑल्सो ऑफ कोर्स विद माई फर्स्ट कजन, सो बिलोंग टू द सेम फैमिली, बट ही वॉज मच मोर कॉन्शियस एंड ही वॉज अ वेरी फाइन फोटोग्राफर एंड ऑफ कोर्स ही वॉज अ यू नो अ वंडरफुल हिस्टोरियन. And I think he's the one who took me around to old town, which I've never been before. मैं लाहौर में मैंने पूरा बचपन गुजार दिया, मैं वहाँ के लाहौर के शहर में कभी नहीं गई थी, because we were cocooned into the civil lines. I mean, आपको पता है ज़िंदगी आप लोगों ने कैसे गुजारी है. This whole civil service thing is deadly, because it just keeps you away from everything else. आपको पता ही नहीं था कि दुनिया और कौन सी है. आप समझते हैं वही आपकी दुनिया जिसमें आप प्रिविलेज हैं, सब कुछ आपके घूम रहा है, यू नो. दिस इज़ वेयर थिंग्स वर बैड. सो आई वॉज लकी दैट यू नो माई आईज कट ओपन एंड आई मैनेज टू सी वट वॉज अराउंड. But really what changed my life, of course heritage did, because Karachi में जो हमने शुरू किया वो बहुत एक बहुत ही अहम चीज़ थी, क्योंकि मुझे लगा ये कि अगर हम नहीं करेंगे तो फिर कब करेंगे. और ये भी हुआ कि really we had too much destruction these last years, मगर really जो मुझे बिल्कुल बदला है वो 2005 का अर्थक्वेक था, और that has really totally transformed my life. And they keep me a lot of times, they ask me questions, because you know architects always have this very inflated ego, so I had a most insufferable ego, I can tell you that, you know. But sugar, it's all gone now. It's gone. Assalamualaikum, Yasmin Hari. It's Hussain Jaisarwala. I'm an architect. I also teach at KU. I practice architecture also. I'm very proud of you. I was also one of the students. Okay, when scrubbed it. Yeah, when I was giving this massage. So wonderful. I'm very proud. Proud to be back again here with my students. Nice. I think this project is coming out really, really beautiful. I'm very, very glad to be here back again. So I did my master's. I went to Italy and saw all the kind of amazing heritage, the importance of the heritage and how important the heritage is to the city and to the tourism also, because it also brings the identity of our culture, architecture and everything. So my question still is that I see, and you said that you didn't see many women coming to this public space. I also see you as a woman who were really fighting for this at a time where not a lot of women architecture were there. And we were very proud. You were always strong head and going with the society as a woman. And I know that it's not that easy here. It's quite challenging. So please share us your experience being a woman architect doing this amazing work. How did it go? And how would you say to all the other ladies that are coming here, so they are also very much proud of you and be influenced by you? Thank you. Thank you so much, and you know, I'm just totally very, very grateful, and I'm so glad that you're here after so many years, huh? So that's wonderful, and I hope you'll come again to have everything. There's a lot to be scrubbed yet, Acha. So, but I don't know really. I think I feel that I get a lot of credit for a lot of things which have actually so many people have helped me throughout my life. First of all, I had a very strong support system from my family, whether it was my parents or whether it was my husband or even my children, huh? So a woman, when she needs to work, unless she has that support system, she really cannot perform. और ये सब बच्चियों का मैं जानती हूँ कि क्या हाल है. जब तक कि खानदान वाले आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, आपके लिए करना बहुत मुश्किल है. एंड दैट इज़ वन ऑफ द रीजन वाई सो मैनी वेमेन एक्चुअली ड्रॉप आउट ऑफ प्रोफेशन, बिकॉज द फैमिली इज़ नॉट सपोर्टिव, है ना. तो पहला तो वो सपोर्ट चाहिए. मुझे मुश्किलें ज़रूर हुई, लेकिन मैं अक्सर ये कहती हूँ, मुझसे सवाल बहुत पूछा जाता है, ख़ास तौर से बाहर का जो मीडिया है, बिकॉज उनके ख्याल में मुसलमान खातून और यू नो पता नहीं कहाँ की कंसर्वेटिव एंड ये वो, तो वो समझते हैं कि पता नहीं मैंने कितना स्ट्रगल किया होगा. तो मैं हमेशा ये कहती हूँ कि नहीं, आई वॉज़ वेरी लकी एक्चुअली, यू नो, आई केम फ्रॉम बैकग्राउंड विच आई हैड अ होल सपोर्ट सिस्टम गोइंग फॉर मी, यू नो, विच हेल्प मी. तो पाकिस्तान में तो बहुत बुरी बात भी ये है, लेकिन मुझे उससे बहुत फ़ायदा मिला कि मुझे फिर लोगों ने मेरा बड़ा ख्याल किया जब भी मैंने काम किया, सवाए चंद मौक़ों के. जब पी कैट पी करवा रही थी तो बहुत मेरे खिलाफ़ इश्तहार निकले, मुझे बहुत सारा मलाइन किया गया. शायद अगर मैं मर्द होती तो इतना मुझे ना फेस करना पड़ता. मोस्ट टेरेबल टाइम. फिर जब हमने लॉ करवाया 94 का यहाँ का, तो बहुत से लोगों ने मुझे बहुत थ्रेटन किया, क्योंकि उनको लगा था कि उनकी वैल्यू ख़त्म हो गई है या जो भी कुछ है. तो जब लोगों के मफादात हर्ट होते हैं तो ऑब्वियसली देन दे बिकम वेरी अग्रेसिव एंड यू हैव टू जस्ट फेस इट. फिर बाद में भी हुआ,
मकली में भी काम करते हुए मेरे साथ हुआ कि बाकायदा मुझ पर काफ़ी थ्रेट मुझे किया गया। तो हमारी एक दोस्त हैं फरियाल गौहर जो बड़ी ज़बरदस्त राइटर हैं, तो जब मुझे थ्रेट मिली तो उन्होंने कहा कि मैं लिखूंगी आर्टिकल सेइंग यास्मीन कह रही है कि प्लीज़ बैरी मी एट मकली इफ़ यू वांट टू किल मी। सो यू नो वन फेसेस दिस काइंड ऑफ थिंग, बट आई थिंक यू नो एज आई सेड आई हैव हैड सो मच सपोर्ट ऑल माई लाइफ, मैं आपको बता नहीं सकती, हर जगह मुझे लोग मिले हैं और मैं कभी कभी फील करती हूँ कि आई टेक क्रेडिट फॉर सो मच दैट अदर पीपल हैव डन विद मी। You know, it's just that I seem to be the face, but so many people have helped me. मतलब मैं तो आपको बता ही नहीं सकती, especially जब से मैंने ये काम humanitarian शुरू किया और heritage का ज़्यादा मैं सामने आई हूँ, इतने लोगों ने मेरा साथ दिया है, you know, and that's what happens. It's finally a collaboration every time. It's not yourself that does it, and you must understand that. One last comment, just driving threads from the questions, particularly from youngsters, what provokes, inspires to do some good for the city, for others. So I think Madam Yasmin Lahri has set a legacy, and having all these young boys and girls listening to her, seeing her achievements, her passion in the age of 81, her passion to contribute to the community. I always ask madam, okay madam, I'm coming at your home, and she would say, no, we will meet in the street, come to the merit road. So that passion, that drive in this age, if it is inspiring for all these young boys and girls, and each one of you tries to, or vows to, follow the footsteps, you can imagine how a beautiful world can we create. Thank you very much. Thank you, Click. Thank you, Junaid. Thank you for all.